इतने दिनों के बाद जो देखा तुम्हें तो यूं लगा जैसे रेगिस्तान की जलती सुलगती रेत पर एक दिन अचानक इस तरह बारिश होकर जलती सुलगती रेत को ठंडक मिले। इतने दिनों के बाद जो देखा तुम्हें तो यूं लगा जैसे अंधेरी रात की सब काली दीवारें गिरे और रोशनी का एक दरिया हर तरफ बहने लगे। इतने दिनों के बाद जो देखा तुम्हें तो यूं लगा कि एक बेजान तर में आत्मा फिर लौट के आ जाए। वो जो खो चुका था जिंदगी फिर जिंदगी पा जाए। वो जो मर चुका था जी उठे और फिर कहे और फिर कहे और फिर कहे। कैसे बताओ मैं तुम्हें मेरे लिए तुम कौन हो?